Now today we will learn about another set of operators, and that is the increment and decrement operators. Increment and decrement operators in C. Earlier we have learned about arithmetic operators, then relational operators, logical operators, and finally we had seen about the assignment operators. Now today we learn the increment and decrement operator. Now there are two operators. One is double plus sign and one is double minus sign. Now, the double plus sign is known as the increment operator and double minus sign is known as the decrement operator. Now, increment operator means, suppose if you write m plus plus and m may other value, suppose 10 hai, and you write m plus plus. So this is equivalent to m is equal to m plus 1. Means increasing the value of m by 1 can be written as m is equal to m plus 1, or you can write it as m plus plus, means increase the value of m by 1. So this is the increment operator. It increases the value of the variable by 1. Then similarly, jo decrement operator hai, decrement operator reduces the value of the variable by 1. So, agar m ki value 10 hai and aap keh rahe ho m minus minus, so m ki value will, this is equivalent to m is equal to m minus 1. So that means the value of m will be 9. 1 reduced, so jayegi 10 se it will reduce to 9. Aur is case mein aapka m ki value 10 से बढ़ करके हो जाएगी 11. So plus plus to increase the value by 1 and minus minus to increase decrease the value by 1. So these are the increment and decrement operators. They are equivalent to m is equal to m plus 1. Increment operator is equivalent to m is equal to m plus 1. That means increasing the value of the variable by 1. And m is equal to m minus 1 is 1, and the same thing you write it as m minus minus. So this is increment and decrement operator. Okay. Now, increment and decrement operators can be of two types. One is prefix and one is postfix. प्रीफिक्स में क्या होता है, आप ऑपरेटर को पहले लगाते हो फिर वेरिएबल को लगा लिखते हो. प्री मींस प्रीफिक्स मतलब द ऑपरेटर इज पुट बिफोर द वेरिएबल. ये ऑपरेटर है और ये वेरिएबल है. सो प्रीफिक्स मींस द ऑपरेटर इज प्लेस्ड बिफोर द वेरिएबल. एंड पोस्टफिक्स मींस कि ऑपरेटर इज प्लेस्ड आफ्टर द वेरिएबल. ठीक है, तो ये पोस्टफिक्स है सेकेंड वाला, एंड फर्स्ट वाला आपका है प्रीफिक्स. नाउ देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन द प्रीफिक्स एंड पोस्टफिक्स फॉर्म ऑफ इंक्रीमेंट एंड डिक्रीमेंट ऑपरेटर. सो वी विल डिस्कस दैट. फर्स्ट हम देखते हैं प्रीफिक्स. प्रीफिक्स प्लस प्लस ऑपरेटर देखते हैं, यानी कि इंक्रीमेंट ऑपरेटर. ठीक है, Now, इसके लिए हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं. सपोज हमने कहा a इज इक्वल टू 10, एंड देन मैंने कहा b इज इक्वल टू प्लस प्लस a. नाउ पहले ऑपरेटर लगाया फिर वेरिएबल का नाम लिखा. सो प्रीफिक्स में क्या हो रहा है, फर्स्ट यू आर पुटिंग द ऑपरेटर एंड देन द वेरिएबल. अब इस केस में क्या होगा कि फर्स्ट, नाउ सी b is equal to plus plus a, ये क्या है, this is equal to is your assignment operator. पिछले क्लास में हमने पढ़ा था कि is equal to is your assignment operator. और is equal to का काम क्या होता है कि आपकी राइट साइड की वैल्यू को लेफ्ट साइड वाले वेरिएबल में डालना. ठीक है, अब इसमें आप क्या कर रहे हो, प्लस प्लस पहले लगा रहे हो प्रीफिक्स में. So what it will do, first it will increase the value of a by 1, and then a ki increased value ko b mein dalega. Theek hai,
तो इसका मतलब ये होगा कि फर्स्ट फर्स्ट ए इज इंक्रीज्ड बाय वन एंड देन द वैल्यू ऑफ ए इज असाइंड टू बी. तो होगा क्या, ए की वैल्यू वन से बढ़ेगी तो ए क्या हो जाएगी 11 एंड देन 11 वैल्यू विल कम इन ए सॉरी बी. सो ए विल ऑल्सो हैव वन. अगर इसके बाद हम ए और बी की वैल्यू को प्रिंट करेंगे, सपोज मैंने दोनों वैल्यू प्रिंट करी ए एंड बी, सो बोथ वैल्यूज विल बी प्रिंटेड एज, ये भी प्रिंट करेगा 11 एंड बी की वैल्यू भी 11 प्रिंट होगी. क्यों? क्योंकि इसे ए की वैल्यू तो आपकी इन एनी केस बढ़ी रही है, प्लस प्लस लिखो ए या आप लिखो ए प्लस प्लस, इन बोथ द केसेस यू आर इंक्रीजिंग द वैल्यू ऑफ ए बाय वन. ओके, लेकिन इस केस में क्या हो रहा है, बी में आपकी वैल्यू क्या जा रही है, ए की पुरानी वैल्यू जा रही है ए की या फिर इंक्रीज्ड वैल्यू जा रही है. दैट विल डिपेंड ऑन कि आपका ऑपरेटर कहाँ पे लगा हुआ है. अगर प्रीफिक्स ऑपरेटर है तो पहले ए की वैल्यू इंक्रीज होगी बाय वन एंड देन द इंक्रीज्ड वैल्यू ऑफ ए विल बी असाइंड टू बी. सो दैट मींस बोथ ए एंड बी आफ्टर एग्जीक्यूटिंग दिस पर्टिकुलर लाइन विल हैव गिव रिजल्ट 11 11 ईच. मतलब ए में भी वैल्यू 11 आ जाएगी और बी में ए की वैल्यू असाइन हो जाएगी तो बी में भी 11 वैल्यू आ जाएगी. ठीक है, तो ये तो था प्रीफिक्स, व्हेन द ऑपरेटर इज प्लेस्ड बिफोर द नेम ऑफ द वेरिएबल. ठीक है, अब पोस्टफिक्स में क्या होता है, पोस्टफिक्स में आई विल टेक द सेम एग्जांपल, से ए इज इक्वल टू 10 और हमने लिखा b इज इक्वल टू a प्लस प्लस. नाउ हियर द ऑपरेटर इज प्लेस्ड आफ्टर द वेरिएबल, ऑपरेटर वेरिएबल के नाम के बाद लगा हुआ है, तो दिस इज अ केस ऑफ पोस्ट फिक्स इंक्रीमेंट ऑपरेटर. ठीक है, अब इसमें क्या होगा, फर्स्ट द वैल्यू ऑफ a इज असाइंड to b and then a is incremented by 1. तो इसमें क्या हो रहा है, a में पहली वैल्यू जो आपकी a की पहली वैल्यू है यानी कि 10 is assigned to b and then the value of a will increase by 1. So a में वैल्यू आ जाएगी 11 और b में वैल्यू रहेगी 10. मीन्स अगर हम जस्ट इसके बाद प्रिंट एफ फंक्शन कॉल करें एंड वी ट्राई टू प्रिंट द वैल्यू ऑफ ए एंड वी प्रिंट द वैल्यू ऑफ बी, तो ए की वैल्यू तो 11 ही आएगी बिकॉज ए तो मैंने बताया आपको दोनों ही केस में ए की वैल्यू तो बढ़ ही रही है वन से. Whether it is a prefix or postfix expression, the value of a is increasing. The only difference is when is the value increasing? Before assigning it to the variable on the left or after assigning the value to the variable on the left. So b ki value 10 rahegi aur a ki value 11 ho jayegi. Theek hai? So this is in the case of postfix. Means first the value of old value of a is assigned to b and then the value of a is increased by 1. Now the same thing happens for minus minus operator also. Minus minus mein plus ki jagah, matlab increasing the value by 1 ki jagah, the value will be decremented by 1. Prefix mein pehle value decrement hogi then assign hogi and postfix mein pehle value assign hogi then decrement hogi. Okay, so this is prefix and postfix expressions. Now, prefix and postfix का तभी फर्क पड़ता है जब हम लिखते हैं, जैसे हमने लिखा b is equal to a plus plus.
ठीक है, देन अगर हम ये a++ या +++ a की वैल्यू किसी वेरिएबल में असाइन कर रहे हैं, देन ओनली प्रीफिक्स और पोस्टफिक्स का फर्क पड़ेगा। अगर मैं लिख रही हूँ +++ a या a++ ओनली, बोथ विल बी सेम, बोथ आर सेम, बिकॉज इन बोथ द केसेस द वैल्यू ऑफ a इज सिंपली इंक्रीजिंग बाय 1। दोनों ही केस में a की वैल्यू 1 से बढ़ जाएगी। Since the value of A is not being assigned to any other variable, there will be no difference. अगर हम इसको ऐसे लिखते हैं, A is equal to 10, A plus plus, यहाँ पे मैं A की value को print करके देखूँ। ये सब चीजें आप जो भी मैं बता रही हूँ, just do and see it for yourself कि output क्या आता है। जब अगर हम इसको प्रिंट करेंगे ए की वैल्यू को इसके बाद, तो ए की वैल्यू प्रिंट होगी आपकी 11। एंड दूसरे केस में अगर हम लिखते हैं प्लस प्लस ए, और इसमें भी हम ए की वैल्यू को प्रिंट करते हैं, इस केस में भी आउटपुट आपका 11 आएगा। बोथ द केसेस विल प्रिंट द वैल्यू ऑफ ए एज 11। दिस वॉज पोस्ट फिक्स and this was a case of prefix. यहाँ फर्क इसलिए नहीं पड़ रहा है क्योंकि इसे आप स्टेटमेंट में सिर्फ और सिर्फ ए की वैल्यू को 1 से इंक्रीज करा रहे हो। यू आर नॉट असाइनिंग द वैल्यू टू एनी अदर वेरिएबल, सो इन एनी केस ए इज गोइंग टू इंक्रीज बाय 1, तो बोथ द केसेस विल गिव यू द सेम रिजल्ट। सो दिस इज प्रीफिक्स एंड पोस्टफिक्स ऑपरेटर्स। नाउ precedence and associativity अभी आपकी आगे आएगी, so I'll explain this later on. So we'll not discuss it right now because अभी हमने वो topic cover नहीं किया है. Now next is conditional operator, another category of operator that is conditional operator. Now there's just one operator that is the conditional operator. It is the pair of this, a question mark and a colon. Now इसका लिखने का तरीका क्या होता है? दिस क्वेश्चन मार्क ऑपरेटर इज द कंडीशनल ऑपरेटर एंड यू राइट इट लाइक दिस। सपोज मैंने लिखा है ए ग्रेटर देन बी क्वेश्चन मार्क ए कोलन बी, और यहां पे मैंने लिखा सी इज इक्वल टू दिस। नाउ सी इज इक्वल टू ए क्वेश्चन ए ग्रेटर देन बी, नाउ और उसके आगे क्वेश्चन मार्क लगाए, मतलब यहाँ पे कंडीशन चेक हो रही है। ये क्या है? रिलेशनल ऑपरेटर यूज कर रहे हो, तो दैट मींस कंपेयर हो रही है दो वैल्यूज ए और बी की। यू आर चेकिंग वेदर ए इज ग्रेटर देन बी। इफ दिस कंडीशन इज ट्रू, देन द वैल्यू ऑफ देन ए विल बी द वैल्यू ऑफ ए विल बी असाइंड टू सी, एंड इफ द कंडीशन इज फॉल्स देन कोलन के बाद जो भी वेरिएबल है उसकी वैल्यू आपकी सी में असाइन हो जाएगी। ठीक है, सो बेसिकली इससे होगा क्या, इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट से ए और बी में से जो भी ग्रेटर ऑफ द टू होगा दैट वैल्यू विल बी असाइंड टू द वेरिएबल सी। विल टेक एन एग्जांपल, से ए में वैल्यू है 10 और बी में वैल्यू है से 5। ओके, नाउ अगर आप इस स्टेटमेंट को देखोगे तो ये क्या हो रहा है, ए ए में 10 वैल्यू है, बी में 5 वैल्यू है। सो इज 10 ग्रेटर देन 5? यस, ट्रू, द कंडीशन इज ट्रू। तो ट्रू के केस में क्या होगा, ए की जो वैल्यू है, ए की क्या वैल्यू है 10, 10 वैल्यू विल बी ट्रांसफर टू सी। तो इसके बाद अगर हम प्रिंट करते हैं, प्रिंट एफ से परसेंटेज डी सी की वैल्यू में प्रिंट करूंगी, तो सी की वैल्यू प्रिंट हो जाएगी 10 या ग्रेटर ऑफ द टू वैल्यू हम प्रिंट कराना चाहते हैं, तो हम लिख देंगे द ग्रेटर ऑफ द टू वैल्यूज इज, आई विल राइट प्रिंट एफ ग्रेटर ऑफ टू values is percentage d comma c।
तो आपका रिजल्ट क्या आएगा, आउटपुट क्या आएगा इस केस में, ग्रेटर ऑफ टू वैल्यूज इज 10. नाउ दिस वाज द केस व्हेन ए की वैल्यू 10 थी और बी की वैल्यू 5 थी. ठीक, नाउ वी विल मेक अ स्मॉल चेंज इन दिस एंड व्हाट वी विल डू इज आई विल चेंज द वैल्यू ऑफ ए एंड बी. Now suppose मैं यहां कर देती हूँ 50. Now A is 10 and B is 50. Okay. So A is 10 and B is 50. So अब ये condition क्या हो जाएगी, A greater than B. क्या 10 value 50 से बड़ी है? Is it greater? Condition true है या false है? So this condition is false now. और false के केस में क्या होगा, the value of B will be assigned to C. So that means 50 will be assigned to C. अब हम जब ये printf command देंगे तो हमारा यहाँ पे क्या print होकर के आएगा, the greater of the two values is 50. तो अगर आपने देखा दोनों examples को देखा हमने, दोनों ही केसेस में आउटपुट आपका क्या आ रहा है, द ग्रेटर ऑफ द टू वैल्यूज इज बीइंग प्रिंटेड. तो एक सिंगल स्टेटमेंट से हम इस कंडीशनल स्टेटमेंट की मदद से वी आर एबल टू जस्ट बाय राइटिंग दिस, जस्ट बाय राइटिंग दिस स्टेटमेंट वी कैन फाइंड द ग्रेटर ऑफ द टू नंबर्स. And the greater of the two numbers will be contained in C. So in one line, you can find the greater of the two values. So this is the conditional operator. And so the question mark operator is termed as the conditional operator. So there is just one particular operator in this category, and this is the question mark operator, which is also known as the conditional operator. Now, next category of operators is bitwise operators. Bitwise operators kya karta hai? Now, if you remember, in the beginning, I told you C is a middle level language. And iska justification bhi maine diya tha, C ek middle level language kyun hai? Usually languages या तो high level होती है या low level होती है, but C को हम middle level language कहते हैं because it supports both high level as well as low level programming. इसीलिए C को middle level language बोलते हैं. कई सारे features इसमें हैं C में जो bit level पे काम करते हैं, and bit is machine level, so या low level. इसीलिए सी को हम मिडिल लेवल लैंग्वेज बोलते हैं बिकॉज इट कैन ऑपरेट ऑन बिट लेवल ऑल्सो. वन सच एग्जाम्पल इज बाई यूजिंग द बिट वाइज ऑपरेटर्स. नाम से ही पता चल रहा है बिट वाइज मीन्स कि बिट लेवल पे जो ऑपरेटर काम करे, लो लेवल पे जो ऑपरेटर काम करे. अभी तक हम दो नंबर्स को एड कर रहे थे 10 and 10, दे वे हाई लेवल हाई लेवल लैंग्वेज यूज हो रही थी इसमें. बट अगर कोई चीज बिट लेवल पे होती है, 0-1 पे कुछ ऑपरेशन परफॉर्म होता है, दैट इज नोन एज बिट वाइज ऑपरेशन. ठीक है, सो देर आर सर्टेन ऑपरेटर्स विच आर क्लासिफाइड इन द कैटेगरी ऑफ बिट वाइज ऑपरेटर्स. सो दीज आर द 5 बिट वाइज ऑपरेटर्स दैट आर अवेलेबल इन सी. द फर्स्ट वन दैट इज अ सिंगल एम्परसेंड साइन इज द बिट वाइज AND operator. This is the bitwise OR operator. This caret sign is the bitwise exclusive OR, ya ise XOR bhi bolte hain. Double less than sign is the left shift operator, and double right is your right shift operator. Now ye 5 operators bit level pe kaam karte hain, isliye inhe bitwise operator बोला जाता है, मतलब ये बिट लेवल पे काम करते हैं. ठीक है, अब वी विल सी देम वन बाय वन. फर्स्ट वी विल सी द बिट वाइज एंड.
bitwise and, जिसको हम ampersand sign से, the ampersand symbol is used for bitwise and operator. Now, don't confuse it with this. ये हमने पढ़ा था, ये एक logical operator था. This was logical and. और logical and operator क्या करता था? दो conditions को join करने में help करता था. ठीक है? So it was used for joining two or more conditions. But bitwise and operator में से एक single ampersand का sign होता है. And it works on bit level. ठीक है? Now, इसकी जो truth table है, वो इस तरह से होती है. Say, this is A and this is B and this is A and B. Now, जब दोनों zeros होंगे, तो the result is zero. When one of them is zero, one is one, the result is also zero. And the first one is zero, second is, first one is one and second is zero. Then also the result is zero. And when both A and B are one, then A and B is also one. Okay, so this is the truth table for bitwise and operator. Okay. Now, using this table, suppose agar hamare paas there are two numbers, say 1010, और इसका मेरे को bitwise and निकालना है with 1101. I want to find the bitwise and between these two numbers. So applying this table, we can find the result. Now, एक zero और एक one जब होता है, so what is the result? Zero. So you will put a zero here. Now again, one and zero will be zero. Zero and one will be zero. मतलब जब एक one है, तो result will be zero. और अगर दोनों ही zero हैं, तो भी result zero होगा. और one कब आता है? Only when both the bits are one, then उनका and one होता है. So one and one will be one. So this is the result of bitwise and. Suppose ये A था और ये B था, तो A and B का रिजल्ट होगा आपका ये. और कैसे निकाला हमने? फर्स्ट बिट को फर्स्ट बिट से एंड किया, सेकंड बिट को सेकंड बिट से एंड किया, थर्ड को थर्ड से, फोर्थ को फोर्थ से एंड यूजिंग दिस ट्रुथ टेबल वी हैव फिल्ड द वैल्यू. सो दिस इज द बिट वाइज एंड ऑपरेटर. ठीक है, नाउ नेक्स्ट इज बिट वाइज और ऑपरेटर. Bitwise or operator is your this sign. ठीक है, ये usually enter key के ऊपर होता है, but depending on the keyboard you are using, it you can find it out. This is the bitwise or operator. इसकी truth table आपकी इस तरह से होती है. Say this is A, this is B, and this is A or B. Now when both A and B are zero, the result is also zero. अगर एक भी दोनों में से एक भी वेरिएबल, एक भी बिट वन है, then the result is one. And of course, when both the values are one, the result will be one. इस केस में जब दोनों जीरो होते हैं, then only the result is zero. Else the result is one. So this is the truth table of bitwise or operator. ठीक है, अब अगर हम इसमें यही 1010 एंड 1110 इसको अगर हम बिटवाइज और निकालते हैं इसका, तो क्या होगा? जीरो और जीरो इज जीरो, वन और वन इज वन, जीरो और वन इज वन, एंड वन एंड वन इज वन. सो द रिजल्ट विल बी दिस. सपोज ये ए है, ये बी है, तो ए और बी इज दिस. कैसे निकाला हमने? इंडिविजुअली फर्स्ट बिट को फर्स्ट बिट के साथ और किया, रिजल्ट आ गया. सेकंड बिट को सेकंड बिट के साथ किया, थर्ड बिट को
third के साथ, fourth को fourth के साथ, and you get the final result. So this is the bitwise OR operator. The third is exclusive OR, bitwise exclusive OR. Now bitwise X OR, यानी कि ये वाला कैरेट साइन इसे बोलते हैं, इसकी ट्रुथ टेबल होती है से ए बी एंड ए एक्स और बी. नाउ इसमें क्या होता है, जब दोनों जीरोस हैं तो भी रिजल्ट जीरो है, जब दोनों वंस हैं तब भी रिजल्ट जीरो है, दोनों में से एक अगर वन है देन ओनली द फाइनल रिजल्ट विल बी वन. एक्स और एक्सक्लूसिव और मींस आइदर ऑफ द वन शुड, आइदर ऑफ द वन बिट शुड बी वन. अगर दोनों जीरो होंगे तो भी रिजल्ट जीरो है, दोनों वन होंगे तो भी रिजल्ट जीरो है, जब एक जीरो होगा और एक वन होगा देन द रिजल्ट विल बी वन. सो दिस इज बिटवाइज एक्स और. Now, इसमें सपोज ए में है आपका 1001 एंड बी इज से 1110 और इनका हम बिटवाइज और निकालते हैं से, तो ए कैप साइन बी, ये क्या वैल्यू आएगी, वन एक्सक्लूसिव और जीरो, एक वन और एक जीरो क्या होता है, पहला वन और दूसरा जीरो, रिजल्ट इज वन, पहला जीरो और दूसरा वन भी वन, पहला जीरो और दूसरा वन इज वन एंड वन एंड वन, दोनों वन है तो जीरो. सो दिस विल बी द रिजल्ट ऑफ द एक्सक्लूसिव और ऑपरेशन ऑन ए एंड बी. सो दिस इज एक्सक्लूसिव. इसमें ये दो केसेस में आपका रिजल्ट वन होता है, जब दोनों जीरो होते हैं या दोनों वन होते हैं देन द रिजल्ट इज वन. No, sorry, zero. So this is exclusive OR. Then left shift क्या करता है? Suppose एक value है आपकी ये. Left shift क्या करता है? हर bit को एक left में shift कर देता है. And right में जो जगह खाली होगी, जैसे suppose आपका ये चार bits हैं. 1010. So this bit will move here, this will move here, this will move here, and this will move out. ठीक है, तो आपका result कुछ ऐसा हो जाएगा 0 1 0. ये वन तो निकल गया बाहर एंड ये जो जगह खाली बची यहाँ पे एक जीरो आ जाएगा. तो 1 0 1 0 को जब आप shift करोगे, suppose a is equal to this एंड ए को आप लेफ्ट शिफ्ट करोगे बाय वन, देन द आंसर विल बी दिस. मींस मूव वन बिट टू द लेफ्ट. लेफ्ट शिफ्ट का मतलब मूव वन बिट बाय मूव वन बिट टू द लेफ्ट. देन दिस इज लेफ्ट शिफ्ट और इसके लिए ऑपरेटर है आपका ये. ठीक है, नाउ नेक्स्ट इज राइट शिफ्ट. राइट शिफ्ट में क्या होता है, दिस सिंबल. राइट शिफ्ट में क्या होता है, सपोज आपकी वैल्यू है 1010. ठीक है, मतलब ए में वैल्यू है 1010 और आप राइट शिफ्ट कर रहे हो बाय वन. राइट शिफ्ट बाय वन तो होगा क्या, दिस वैल्यू विल नाउ एवरी बिट विल मूव वन पोजिशन टू इट्स राइट. ठीक है, तो क्या होगा, आपका हर बिट अपने से एक राइट में आएगी और ये बिट मूव आउट कर जाएगी. ठीक है, तो ये वन यहां आ गया, ये जीरो यहाँ आ गया, ये वन यहाँ आ गया और जो लेफ्ट में जगह खाली बची एक बिट उस जगह पे जीरो फिल हो जाएगा. सो राइट शिफ्ट करने के बाद आपका आंसर आ जाएगा 1010 विल चेंज इनटू
0101. So this is right shift operator. Now, these all operators are bitwise operators because we have seen they are working on bit level. Bit level पे ये काम करते हैं, इसीलिए इन्हें bitwise operator बोला जाता है, ठीक है? Now, इसके बाद एक category और operator की होती है, that is special operators. Now, special operators are a kind of miscellaneous operators. Miscellaneous operators. इनकी एक special category इसलिए बना दी गई क्योंकि से ये सब operators आपस में unrelated हैं. और जितने भी ऑपरेटर्स बच्चे जो किसी एक कैटेगरी में नहीं पुट किए जा सकते थे, तो उनके लिए एक अलग से कैटेगरी बना दी गई, स्पेशल ऑपरेटर्स. सो ऑल ऑफ देम आर पुट इन वन सिंगल प्लेस एंड दैट द सेट ऑफ ऑपरेटर्स आर नेम्ड एज स्पेशल ऑपरेटर्स. ठीक है, अभी तक हमने जितने भी ऑपरेटर्स पढ़े वो सिमिलर टाइप के थे. जैसे बिट वाइज ऑपरेटर्स की खासियत ये थी कि सारे ऑपरेटर बिट लेवल पे काम करते थे. रिलेशनल ऑपरेटर्स सारे रिलेट करते थे दो वैल्यूज को. अरिथमेटिक ऑपरेटर्स वे परफॉर्मिंग डिफरेंट डिफरेंट टाइप ऑफ अरिथमेटिक ऑपरेशंस, बट स्पेशल ऑपरेटर्स की अपनी एज सच कोई कैटेगरी नहीं होती है. उसमें सारे असॉर्टेड से ऑपरेटर्स प्ले होते हैं. सब अलग अलग ऑपरेटर्स होते हैं जो बच गए, जिनको हम किसी कैटेगरी में नहीं पुट कर सकते, तो उसके लिए एक स्पेशल कैटेगरी बना दी, स्पेशल ऑपरेटर, एंड ऑल दोज ऑपरेटर्स आर पुट देयर. तो इनको हम आगे जहां जहां यूज होंगे देन आई विल टेल यू अबाउट देम. जैसे कि कॉमा ऑपरेटर इज अ स्पेशल ऑपरेटर. देन आपका एक ऑपरेटर होता है, वन ऑफ द ऑपरेटर इज साइज ऑफ ऑपरेटर. इट आल्सो कम्स इन द दिस स्पेशल ऑपरेटर्स, साइज ऑफ ऑपरेटर. साइज ऑफ ऑपरेटर क्या करता है, किसी भी वेरिएबल के साथ अगर आप इसे ऐसा लिखोगे ए, सपोज ऊपर कहीं प्रोग्राम में मैंने ए को इंटीजर टाइप डिक्लेयर करा, ठीक है? अब मैंने बताया था वैसे तो ए को इंटीजर टाइप को 2 bytes अलॉट होती हैं, बट इट डिपेंड्स आप कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम यूज कर रहे हो. ऑन अ 32-bit ऑपरेटिंग सिस्टम एन इंटीजर कैन बी ऑफ 4 bytes ऑल्सो, ठीक है? अगर हम DOS based C पे काम कर रहे हैं तो integer is of 2 bytes. So suppose I've declared a variable which is of integer type and I don't know exactly कि हमारे system पे integers को कितनी bytes allot होती हैं. So I can find it out easily. I can just print this value, print f percentage d comma size of and say a, where a is a variable of integer type. आंसर अगर आपका 2 आ रहा है, दैट मींस 2 bytes आर अलॉटेड इन द मेमोरी टू दिस वेरिएबल ए, ठीक है? किसी भी वेरिएबल को कितनी मेमोरी अलोकेट हो रही है आपके सिस्टम में, इफ यू डोंट नो दैट, इफ यू आर नॉट कंफर्म ऑन दैट एंड यू वांट टू नो हाउ मेनी बाइट्स ऑफ मेमोरी आर अलॉटेड टू अ पर्टिकुलर वेरिएबल, यू कैन जस्ट टेक द हेल्प ऑफ द साइज ऑफ ऑपरेटर. आप लिखोगे साइज ऑफ एंड जिस भी वेरिएबल का आपको साइज चेक करना है उस वेरिएबल का नाम आप यहाँ पे पैरेंथेसिस में लिख दोगे एंड इट विल रिटर्न द नंबर ऑफ बाइट्स अलोकेटेड टू दैट वेरिएबल, ठीक है? सो दिस इज अ स्पेशल ऑपरेटर. सो कॉमा एंड साइज ऑफ ऑपरेटर्स आर टू स्पेशल ऑपरेटर्स इन सी. सो now these were the different types of operators. We have learnt a lot many types of operators. So to start with, pehla humne operator type padha arithmetic, then relational, sabke uses humne dekh liye, then humne logical operators padhe the, then we saw about assignment operators ke hum pichli class mein pad chuke the, then today we learnt about conditional operator, increment and decrement operator, then special operator, and last mein bitwise operator. So we have learned these many types of operators.
These are types of operators. ठीक है, एंड ये टाइप्स किसके बेसिस पे हैं? ऑपरेटर्स, ऑपरेटर्स आर क्लासिफाइड ऑन द बेसिस ऑफ द टाइप ऑफ फंक्शन परफॉर्म्ड बाय देम. टाइप ऑफ फंक्शन performed by them. ठीक है, means हमने यहाँ पे operators को किस basis पे classify किया है? Depending on the type of work they are doing. So arithmetic operators are doing arithmetic operations. Relational operators are comparing, they are relating two or more values. Logical operators are used for joining two or more conditions. Assignment operators are used for assigning values. Conditional operator हमने discuss किया. There is just one single operator, that is the conditional operator. Question mark. Increment and decrement operators are used for increasing and decreasing the value of a variable by one. Special operators में हमने comma and size of operator पढ़ा. And bitwise operators work at bit level or low level. So these were the different types of operators. We have classified on the basis of the type of functions performed by them. ठीक है, now इसके अलावा operators can be classified on the basis of earlier I told you कि operators can be classified into two types on the basis of two operators on the basis of function performed and the second basis is the number of operands they work on. ठीक है, तो अभी हमने ये वाला पढ़ लिया है कि हम ऑपरेटर्स को कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं ऑन द बेसिस ऑफ द फंक्शन परफॉर्म्ड बाय देम. सो वी हैव क्लासिफाइड द ऑपरेटर्स इन 7 or 8 डिफरेंट types. Now seeing the second category, operators classification of operators on the basis of the number of operands they work on. So you can classify the operators into three types: unary, binary, and ternary. Now unary means these operators work on single operand. मतलब ये सिर्फ एक ऑपरेंड पे काम करते हैं. तो प्लस प्लस माइनस माइनस आर यूनरी ऑपरेटर्स. ये यूनरी ऑपरेटर्स क्यों हैं? क्योंकि इसे आप क्या लिखते हो, ए प्लस प्लस या बी माइनस माइनस, दोनों केस में क्या कर रहे हो? ये ऑपरेटर कितने ऑपरेंड्स पे काम कर रहा है? जस्ट वन. So unary operators are those operators that work on one operand. ठीक है, only. Binary operators होते हैं जो दो operands पे काम करते हैं, जैसे a plus b. यहाँ पे plus is your binary operator because it is working on two operands a and b. So all arithmetic operators are binary operators. Relational operators are also binary because they also work on two operands. आप कंपेयर करोगे, रिलेशनल ऑपरेटर क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं दो वैल्यूज को. तो फॉर कंपैरिजन यू कैन कंपेयर बिटवीन टू वैल्यूज, यू कांट कंपेयर वन वैल्यू विद इटसेल्फ. सो कंपैरिजन ऑपरेटर्स, सारे रिलेशनल ऑपरेटर्स भी बाइनरी ऑपरेटर्स होते हैं बिकॉज दे वर्क ऑन टू ऑपरेंड्स. ठीक है, बिट वाइज ऑपरेटर भी आपके
binary hote hain because they also work on two operands. So those operators which require two operands are binary operators. ठीक है, तो यूनरी मीन्स जो एक ऑपरेटर ऑपरेंड पे काम करे वो यूनरी ऑपरेटर, जो दो ऑपरेंड्स पे काम करे वो बाइनरी ऑपरेटर, एंड दैट ऑपरेटर विच वर्क्स ऑन थ्री ऑपरेंड्स वर्क्स ऑन थ्री ऑपरेंड्स इज टर्नरी. टर्नरी का मतलब थ्री. ठीक है, नाउ देयर इज ओनली वन operator, that is the question mark operator, the conditional operator, which is a ternary operator. Sirf ek operator hai jo ternary category mein aata hai, and that is the conditional operator, the question mark operator, because humne dekha tha ki wo teen operands pe work karta hai. Yahan agar aap statement ko dekho to yahan a is an operator, operand b is an operand and c is an operand. So the question mark operator requires three operands, so it is a ternary operator. So here we have classified the operators, classification of operators on the basis of number of operands they work upon. So we have classified the operators as unary, binary and ternary. Unary means it works on one operand, binary means it works on two operands, and ternary means it works on three operands. So this was all about the different types of operators, the classification of operators. Now next class mein we will see the precedence and associativity of the operators, which is similar to your BODMAS in maths. हम मैथ में BODMAS रूल फॉलो करते हैं. BODMAS रूल आपको क्या हेल्प करता है? इट हेल्प्स यू इन टेलिंग कि पहले प्लस परफॉर्म होगा या माइनस परफॉर्म होगा या मल्टीप्लाई या डिवाइड. तो देयर शुड बी अ स्टैंडर्ड से मेथड, अदरवाइज क्या होगा, हर कोई अपने हिसाब से अगर कोई एक्सवैल्यूएट करेगा देन वी विल गेट डिफरेंट डिफरेंट रिजल्ट्स फॉर डिफरेंट डिफरेंट people. So there should be one standard way of evaluating an expression. So इसीलिए math में BODMAS rule बनाया गया था. And BODMAS rule बनाने से ये advantage था कि when you follow a particular rule, like BODMAS में क्या होता है, brackets are evaluated first, then off, then division, then multiplication, addition and last में subtraction. So it specifies the order in which the arithmetic operations are performed in an expression. तो हमने math में पढ़ा था सबसे पहले bracket के अंदर जो भी कुछ होता है that is evaluated first. फिर off वाला जो operation है वो perform होता है, then division, then multiplication, addition and finally subtraction. Now यहाँ computers में we don't use the BODMAS rule, but उसी से मिलता जुलता कुछ रूल है विच वी फॉलो, अ स्टैंडर्ड रूल, सो दैट व्हेनेवर वी इवैल्यूएट एन एक्सप्रेशन हर बार सेम वैल्यू इवैल्यूएट हो. ऐसा ना हो कि किसी एक बार इवैल्यूएट करने पे कुछ आंसर आ रहा है, दूसरे बार कुछ और आ रहा है. ओके, सो फॉर दैट वी विल बी लर्निंग अबाउट द प्रिसिडेंस एंड एसोसिएटिविटी ऑफ ऑपरेटर्स. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, सो वी विल कवर इट इन द next class. So today we have just covered the various types of operators in C based on the functions performed by them and based on the number of operands they operate on. So I'll end this class today, and next class mein hum precedence and associativity padhenge operators ki.